हाय दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर पंकज पटेल, आपका मेरे चैनल में स्वागत। दोस्तों हैं आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं बढ़िया से होंगे, अच्छे से होंगे। बिल्कुल आप लोग स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। आज हम आपके बीच में लेके आए हैं एक ऐसी मेडिसिन जिसको जानने के बाद में आपको पता चलेगा कि कौन सी मेडिसिन हमारे जोड़ों के दर्द को जो है चुटकियों में गायब कर सकती है, हम सही हमको कर सकती है। हम बताएंगे सच्ची वाली जानकारी, अच्छी वाली जानकारी, जिससे कि आपको फ़ायदा मिले। बिल्कुल आपको जो है सही होना है। ऐसी आपने देखा होगा कि जोड़ों के दर्द में बहुत समस्याएं लोगों में आ गई, तो हम लेके आए हैं जोड़ों के दर्द की बहुत ही चमत्कारिक मेडिसिन। जिससे जोड़ों का दर्द कैसे होता है, लोगों को घुटने में पेन होता है, हाथों में दर्द होता है, कंधे में दर्द होता है, चल नहीं पाते, जॉइंट में पेन होता है, तो उनकी सारी जांचें हो गई, किसी न किसी डॉक्टर के पास हो गए, उनकी सारी जांचें हो गई। आर फैक्टर भी चेक करा लिया, यूरिक एसिड भी चेक हो गया, हाँ, CRP भी चेक हो गया, उनका जो है कहीं ना कहीं उनका जो है ESR भी चेक हुआ, सब कुछ जांचें हो गई, सब कुछ नॉर्मल भी है, फिर भी उनको दर्द जो है बना हुआ है। अब डॉक्टर सोच रहे हैं कि दर्द उनका क्यों नहीं जा रहा है, तो ऐसा होता है, सभी नॉर्मल होगा फिर भी उनको दर्द बना रहेगा। तो ऐसा कुछ पेशेंट हैं कि उनको जो है अगर वो मूवमेंट, थोड़ा सा मूवमेंट से उनका दर्द बढ़ जाता है, उनका पेन बढ़ जाएगा, थोड़ा सा काम करेंगे दर्द उनका बढ़ जाएगा। कुछ लोग हैं बैठे रहते हैं फिर भी उनका पेन बढ़ जाता है, तो या बैठने से उनको आराम मिलता है, ऐसे भी लोग हैं। और सुबह जब उठते हैं तो स्टिफनेस, तनाव रहता है, बिल्कुल घुटना काम नहीं करता, चल नहीं पाते हैं, गठिया की समस्या उनको दिखती है। ऐसे तो अगर पेशेंट सही नहीं हो रहे हैं, और कुछ लोग हैं कि खट्टा चीज़ खाएंगे तो उनको दर्द बढ़ जाएगा, जैसे खट्टी चीज़ को सेवन करेंगे, संतरा हो गया आपका, नींबू हो गया, दही हो गया, ये सारी चीज़ों का सेवन करते हैं तो उनका दर्द जो है बढ़ जाता है। नींबू, संतरा, मट्ठा, छाछ, दही, जो भी चीज़ें इस प्रकार से हैं, खाने से उनका दर्द जो है बढ़ता है। तो वो पेशेंट हमारे साथ मतलब अगर इस प्रकार से दिक्कत में हैं तो हमारी बातों को सुनेंगे, हमारे वीडियो को देखेंगे और दवाओं को यूज करेंगे, उनको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। इस लक्षण पे कुछ लोग हैं, पेशेंट कोई काम कर रहा है तो उनको बताएंगे कि हाँ दर्द हमको भी हो रहा है, ऐसे हो रहा है, तो बस वो सोच लेगा, बस सोचने मात्र से उसका दर्द जो है स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा भी होता है। तो कौन सी मेडिसिन है चमत्कारिक मेडिसिन जिससे कि आपको स्वास्थ्य लाभ मिले, आपको फ़ायदा मिले, उसका नाम है ऑक्जेलिक एसिड 30 CH में। स्टोर से लेके आएंगे 30 ml का सिल पैक। प्रयोग कैसे करेंगे, इसे गिराएंगे जीप पे, 2 ड्रॉप गिराएंगे सुबह, 2 ड्रॉप गिराएंगे शाम में, बिना पानी के ऐसे लेना है। मेडिसिन को कुछ दिन प्रयोग करेंगे, आपको लाभ मिलना चालू होगा और बिल्कुल जो है आपको स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होगा, आप स्वस्थ होंगे। लेकिन जो है मेडिसिन को कम से कम 3 मंथ जरूर कीजिएगा, 3 मंथ जरूर कीजिएगा मेडिसिन को। 3 महीने मेडिसिन को कंटिन्यू बराबर आप करिएगा तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। इसके साथ में आपको एक मेडिसिन और लेनी है, उसका नाम है रस्टॉक्स 200 CH में। इस मेडिसिन को लाना है स्टोर से, आपको सिल पैक। प्रयोग कैसे करना है, ऐसे जीप पे गिरानी है, 2 ड्रॉप गिरानी है सुबह में, शाम में, बिल्कुल ऐसे करें, आपको कोई शिकायत नहीं मिलेगी। आपके जॉइंट का पेन, छोटे छोटे पेन जो है, कहीं भी आपको दर्द की प्रॉब्लम है, यहाँ तक कि कमर से लेकर दर्द पैरों तक उतर जाता है तो भी मेडिसिन काम करेगी। मसल्स में पेन है, मांसपेशियों में पेन है, बिल्कुल उसमें भी आपको काम करेगी। बहुत ही अच्छी नर्व कंप्रेशन अगर कहीं से हुआ है तो नसों में भी बहुत अच्छा मेडिसिन काम करती है। दोनों मेडिसिन जो बताई हमने, बिल्कुल आप लोग प्रयोग करें, आपको स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होगा। धन्यवाद, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।